बरसात की वो पहली रात, घने बादलों से ढकी शाम, ठंडी हवाएं हल्की बूंदाबांदी को सहलाते हुए बह रही थीं। दूर कहीं बिजली कड़की और आसमान में रोशनी का एक झोंका सा आया, पर अगले ही पल सब कुछ फिर से शांति में डूब गया। गांव के पास की वह सुनसान सड़क जो आम दिनों में वीरान लगती थी, आज बारिश में भीगी हुई कुछ अलग ही कहानी कह रही थी। सड़क के किनारे लगे पेड़ों की पत्तियां भीगकर और भी हरी हो गई थीं, जैसे किसी प्रेमी के इंतजार में निखर आई हों। रिद्धि, तुम पागल हो क्या? इतनी बारिश में यहां क्यों बुलाया? आरव ने अपनी बाइक से उतरते ही कहा, लेकिन उसकी आंखों में झलक रही हल्की मुस्कान कुछ और ही कह रही थी। रिद्धि ने अपने भीगे बालों को एक झटके में पीछे किया और हल्के से हंसते हुए बोली, क्यों, तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा क्या? ये बारिश, ये ठंडी हवाएं और हम दोनों। आरव उसकी आंखों में देखता ही रह गया। रिद्धि की भीगी साड़ी उसके बदन से लिपटी हुई थी और उसकी आंखों में अजीब सी शरारत थी। उसके गालों पर पानी की बूंदें चमक रही थीं, जैसे चांदनी बिखर गई हो। आरव ने उसकी ओर कदम बढ़ाए और हल्के से उसका हाथ पकड़ लिया। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? रिद्धि हल्की हंसी के साथ बोली, तुम हो न संभालने के लिए। आरव को उसका ये जवाब और उसकी मासूमियत दोनों ही भा गए। उसने धीरे से रिद्धि को अपनी बाहों में भर लिया। बारिश की ठंडी बूंदें दोनों के शरीर को भिगोती जा रही थीं, लेकिन उस लम्हे की गर्माहट ने दोनों को एक दूसरे के और करीब ला दिया। पास ही एक पेड़ की आड़ में दोनों खड़े हो गए। रिद्धि की सांसें तेज हो रही थीं और आरव उसकी गीली पलकों को निहार रहा था। हल्के से उसने उसके चेहरे को अपनी हथेलियों में थामा और उसकी भीगी जुल्फों को हटाते हुए कहा, तुम जानती हो, ये बरसात हमेशा मुझे तुम्हारी याद दिलाएगी। रिद्धि मुस्कुराई। उसकी आंखों में प्यार झलक रहा था। उसने धीरे से अपनी उंगलियां आरव की उंगलियों में फंसा लीं और हल्के से बोली, तो यादें क्यों बनाते हो? अभी इस लम्हे को जी लो। आरव मुस्कुरा दिया। उसने रिद्धि को अपनी बाहों में खींच लिया और बारिश की उन बूंदों के बीच दोनों के दिल एक साथ धड़कने लगे। आरव की बाहों में समाई रिद्धि हल्के से मुस्कुरा रही थी। बारिश अब और तेज हो चुकी थी, लेकिन दोनों को इस बात की कोई फिक्र नहीं थी। वे बस एक दूसरे की गर्माहट में खोए हुए थे। तुम्हें ठंड लग रही होगी, आरव ने उसके भीगे हुए कंधों को हल्के से सहलाते हुए कहा। रिद्धि ने शरारती मुस्कान के साथ जवाब दिया, लेकिन ये ठंड भी अब अच्छी लग रही है। आरव उसकी मासूमियत पर मुस्कुराया। उसने अपनी जैकेट उतारकर रिद्धि के कंधों पर डालने की कोशिश की, लेकिन रिद्धि ने उसे पकड़कर झटके से नीचे गिरा दिया। मुझे इसकी जरूरत नहीं, बारिश को महसूस करना चाहती हूं। रिद्धि ने अपनी हथेलियां आसमान की ओर फैला दी, जैसे हर एक बूंद को अपने बदन पर गिरने देना चाहती हो। आरव ने उसे प्यार से देखा। वो सच में किसी बारिश की बूंद जैसी ही थी, कोमल, शरारती और मदहोश करने वाली। अगर तुम बीमार पड़ गई तो? आरव ने चिंतित स्वर में कहा। रिद्धि हल्के से उसके करीब आई और फुसफुसाई, तो तुम संभाल लेना ना। आरव की धड़कनें तेज हो गईं। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई। रिद्धि ने उसकी आंखों में झांका, जैसे कोई अनकही बात कहने की कोशिश कर रही हो। अचानक एक ठंडी हवा का झोंका आया और रिद्धि को ठंड लग गई। उसने अपने दोनों हाथ आरव के सीने पर रखे और खुद को गर्म करने की कोशिश की। आरव ने बिना कुछ कहे उसे अपने और करीब खींच लिया। अब भी कहोगी कि तुम्हें ठंड नहीं लग रही? आरव ने हल्के से उसके कान के पास फुसफुसाया। रिद्धि ने धीरे से सिर हिला दिया और अपनी आंखें बंद कर लीं। उसकी सांसें तेज हो रही थीं। आरव ने धीरे से उसके चेहरे को छुआ और उसकी भीगी जुल्फों को उसके चेहरे से हटाया। बारिश की बूंदें अब हल्की हो चुकी थीं, लेकिन दोनों के बीच की गर्माहट बढ़ती जा रही थी। आरव ने रिद्धि का चेहरा ऊपर किया, उसकी पलकों पर पड़ी पानी की बूंदों को अपनी उंगलियों से हटाया और हल्के से उसके गालों पर अपने होंठ रख दिए। रिद्धि के बदन में एक सिहरन सी दौड़ गई। उसने हल्के से अपनी उंगलियां आरव की हथेलियों में फंसा दी और खुद को उसके और करीब कर लिया। बारिश की बूंदों के बीच उन ठंडी हवाओं में प्यार की एक नई कहानी लिखी जा रही थी। अगर आपको यह भाग पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इससे भी ज्यादा रोमांटिक अंदाज में स्टोरी ला पाऊं। रिद्धि की सांसें अब आरव के चेहरे से टकरा रही थीं।
हल्की ठंडक और बारिश की महक के बीच उनके दिलों की धड़कनें आपस में उलझने लगीं। आरव ने धीरे से रिद्धि की कमर पर अपनी उंगलियां फेरी, जिससे उसके बदन में हल्की सी सिहरन दौड़ गई। रिद्धि ने हल्के से उसकी जैकेट पकड़ ली और उसे अपनी ओर खींचते हुए बोली, आरव, तुम्हें पता है ना, मुझे ये बारिश कितनी पसंद है। आरव ने उसके चेहरे पर बहती पानी की बूंदों को अपनी उंगलियों से हटाते हुए मुस्कुराकर कहा, हाँ, और मुझे तुम। रिद्धि ने शरारती मुस्कान के साथ उसकी शर्ट की भीगी कॉलर पकड़ ली और फुसफुसाई, तो इस बारिश को और यादगार क्यों न बना दें। आरव ने उसकी आंखों में झांका। वहां एक अजीब सी चमक थी, प्यार, शरारत और कुछ अनकहा। बारिश की बूंदें अब हल्की हो चली थीं, लेकिन दोनों के बीच की नमी और बढ़ने लगी थी। रिद्धि ने हल्के से अपना सिर आरव के कंधे पर रख दिया और उसकी बाहों में सिमट गई। आरव ने धीरे से उसकी ठंडी हथेलियां पकड़ी और अपने गर्म हाथों में समेट लिया। फिर हल्के से फुसफुसाया, रिद्धि, ये लम्हा हमेशा के लिए रोक लूं? रिद्धि ने उसकी ओर देखा। उसकी भीगी पलकें धीरे से उठीं। फिर हल्की आवाज में बोली, लम्हे रुकते नहीं, बस यादों में हमेशा के लिए बस जाते हैं। आरव उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया। उसने धीरे से उसके चेहरे को अपनी हथेलियों में लिया और उसकी भीगी पलकों पर अपने होंठ रख दिए। रिद्धि के बदन में फिर से एक मीठी सिहरन दौड़ गई। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और आरव को और करीब खींच लिया। अब बारिश की नमी उनके बीच कोई फासला नहीं छोड़ रही थी। रिद्धि की धड़कनें तेज थीं, उसकी भीगी पलकें हल्के से कांपीं और होंठों पर एक मीठी मुस्कान तैर गई। बारिश अब हल्की फुहारों में बदल चुकी थी, लेकिन हवा में फैली ठंडक उनके बदन की गर्मी को और बढ़ा रही थी। आरव ने धीरे से उसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों में फंसा लिया। दोनों के गीले हाथ एक दूसरे की गर्माहट को महसूस कर रहे थे। रिद्धि ने हल्के से उसकी उंगलियां दबाईं और धीरे धीरे उसकी बाहों में और सिमट गई। आरव, अगर ये रात कभी खत्म न हो तो, उसने उसके सीने से लगते हुए कहा। आरव ने हल्की हंसी के साथ उसके सिर को सहलाया और फुसफुसाया, अगर तुम्हारे साथ हो तो मैं हर रात को बरसात बना दूं। रिद्धि ने उसकी बात सुनकर हल्की मुस्कान के साथ सिर झुका लिया। आरव ने उसकी ठोड़ी को धीरे से ऊपर किया और उसकी आंखों में झांका। वहां एक गहरी चमक थी, जिसमें बारिश की बूंदें भी समा गई थीं। धीरे धीरे आरव ने अपने होंठ रिद्धि के गालों पर रख दिए। रिद्धि के शरीर में एक मीठी सिहरन दौड़ गई। उसने अपनी पलकों को हल्के से झपकाया और खुद को आरव के करीब कर लिया। तुम्हें पता है, मुझे बारिश से भी ज्यादा तुम्हारी बाहों में रहना पसंद है, रिद्धि ने धीरे से कहा। आरव ने हल्की मुस्कान के साथ उसके गालों को छुआ और बोला, तो फिर कभी दूर मत जाना। रिद्धि ने हल्की मुस्कान के साथ सिर हिला दिया और उसकी बाहों में सिमट गई। पास में बहती नदी की आवाज और दूर कहीं टपकती बूंदों का संगीत इस बरसात की रात को और भी यादगार बना रहा था। हवाएं ठंडी थीं, लेकिन उनके बीच की नजदीकियां हर ठंडक को बेअसर कर रही थीं। रिद्धि अब पूरी तरह आरव की बाहों में सिमट चुकी थी। उसकी आंखें बंद थीं और उसका सिर आरव के सीने पर टिका था। बारिश की हल्की बूंदें अब भी गिर रही थीं, लेकिन अब वे ठंडी नहीं लग रही थीं, जैसे उनकी गर्म सांसों में ही घुल गई हों। आरव ने धीरे से उसकी पीठ पर हाथ फेरा और फुसफुसाया, रिद्धि, ये रात बस यहीं रुक जाए तो। रिद्धि ने हल्की मुस्कान के साथ आंखें खोलीं और उसकी ओर देखा। रात नहीं रुकेगी, लेकिन ये लम्हा हमेशा हमारे दिल में रहेगा, उसने धीमे से कहा। आरव उसकी गहरी आंखों में खो गया। उसने हल्के से उसके गालों को छुआ, जहां अब भी पानी की कुछ बूंदें टिकी हुई थीं। रिद्धि ने शरारती अंदाज में उसकी उंगलियां पकड़ लीं और धीरे धीरे अपनी नजदीकियां बढ़ाने लगी। बारिश की बूंदों के बीच उनकी सांसें घुलने लगी थीं। आरव ने धीरे से उसकी कमर को थाम लिया और रिद्धि ने हल्के से उसकी शर्ट को कसकर पकड़ लिया। तुम्हें पता है आरव, रिद्धि ने धीमे से कहा, इस बारिश में मैं हर बार तुम्हें ढूंढूंगी। आरव ने मुस्कुराकर उसके माथे को चूम लिया, और मैं हर बार तुम्हें इसी तरह अपनी बाहों में भर लूंगा। रिद्धि हल्का सा शर्मा गई और अपनी आंखें बंद कर लीं। उसने अपना सिर फिर से आरव के कंधे पर टिका दिया। बारिश की फुहारें अब भी चल रही थीं, ठंडी हवा भी बह रही थी, लेकिन इस रात में अब केवल उनका प्यार था, गहरा
सच्चा और हमेशा के लिए यादगार। रिद्धि की सांसें अब धीरे धीरे स्थिर हो रही थीं, लेकिन उसके दिल की धड़कनें अब भी तेज थीं। आरव की बाहों में सिमटी वह उस पल को जी रही थी जिसे उसने न जाने कितनी बार अपनी कल्पनाओं में संजोया था। बारिश अब हल्की हो चली थी, लेकिन उसकी भीगी जुल्फें अब भी उसके चेहरे पर झूल रही थीं। आरव ने धीरे से उसकी ठोड़ी को ऊपर किया, उसकी आंखों में झांका और मुस्कुराते हुए फुसफुसाया, अब भी बारिश पसंद है या मेरी बाहों का सुकून? रिद्धि ने हल्की शरारत भरी मुस्कान के साथ कहा, अगर तुम्हारी बाहें हमेशा यूं खुली रहें तो मुझे मौसम से कोई फर्क नहीं पड़ता। आरव उसकी मासूमियत पर मुस्कुरा दिया। उसने धीरे से उसके गालों को छुआ और अपने होंठ वहां रख दिए। रिद्धि की पलकों ने हल्की सी कंपी ली और उसने अपनी उंगलियां आरव की हथेलियों में फंसा ली। सड़क किनारे खड़े पेड़ बारिश से भीगकर और भी हरे हो चुके थे। ठंडी हवाएं दोनों के शरीर को छूकर गुजर रही थीं, लेकिन अब उन्हें कोई एहसास नहीं था। वे बस एक दूसरे की मौजूदगी में खो चुके थे। तुम्हें पता है आरव, रिद्धि ने धीरे से कहा, जब तुम मेरे इतने करीब होते हो तो लगता है जैसे दुनिया ठहर गई हो। आरव ने हल्के से उसकी उंगलियां चूम लीं और मुस्कुराकर कहा, अगर मैं कहूं कि मैं इसी पल को हमेशा के लिए जीना चाहता हूं। रिद्धि ने धीरे से उसकी छाती पर सिर रख दिया और हल्की आवाज में कहा, तो मैं कहूंगी कि इस बारिश को कभी खत्म मत होने देना। आरव ने उसकी बात सुनते ही अपनी पकड़ और मजबूत कर ली। वे दोनों वहीं खड़े रहे। भीगी रात, हल्की बारिश, ठंडी हवाओं और धड़कनों की गूंज के बीच रिद्धि और आरव अब भी एक दूसरे की बाहों में सिमटे खड़े थे। बारिश की फुहारें हल्की हो चुकी थीं और आसमान में बादल छंटने लगे थे। चांद की हल्की रोशनी अब धरती पर बिखरने लगी थी, जैसे प्रकृति भी इस खूबसूरत पल का गवाह बन रही हो। आरव ने धीरे से रिद्धि का चेहरा अपनी हथेलियों में लिया और उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, रिद्धि, ये सिर्फ एक रात नहीं थी, ये एक एहसास था जिसे मैं हमेशा अपने दिल में रखूंगा। रिद्धि मुस्कुरा दी। उसकी आंखों में हल्की नमी थी, लेकिन वो खुशी की थी। उसने आरव की उंगलियां थाम लीं और धीरे से कहा, मैं चाहती हूं कि हमारा प्यार भी इस बारिश की तरह हो, पवित्र, ताजा और हमेशा दिल को छू लेने वाला। आरव ने उसके माथे पर हल्का सा चुंबन दिया और कहा, हमेशा रहेगा रिद्धि। जैसे ये बरसात, वैसे ही हमारा प्यार भी अनंत रहेगा। रिद्धि ने मुस्कुराते हुए अपनी बाहें उसके गले में डाल दी और आरव ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। दूर कहीं मंदिर की घंटियां बज रही थीं और बारिश के बाद की मिट्टी की सौंधी खुशबू हवा में घुल चुकी थी। अब यह रात बीत रही थी, लेकिन यह पल हमेशा के लिए उनकी यादों में बस चुका था। दोनों ने साथ में एक नई सुबह का इंतजार करने का वादा किया, जहां उनका प्यार बरसात की इस रात से भी ज्यादा गहरा और खूबसूरत होगा। मोरल, सीख, प्यार किसी खास दिन या खास पल का मोहताज नहीं होता। यह तो उन लम्हों में जीने का नाम है जो हमारे दिल को सुकून दे। जैसे बारिश की बूंदें हर चीज को ताजगी देती हैं, वैसे ही सच्चा प्यार इंसान को एक नई ऊर्जा और नया जीवन देता है। अगर प्यार सच्चा हो तो वो हर मौसम, हर परिस्थिति में बना रहता है, चाहे बारिश हो या धूप, रात हो या सुबह। सच्चा प्यार वो नहीं जो सिर्फ कहने में अच्छा लगे, बल्कि वो है जो हर मौसम में साथ निभाए।